बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आबिद अजीज़। आज डॉक्टर रेकवेग जर्मनी की जिस होम्योपैथिक मेडिसिन को मैं डिस्क्राइब करूंगा उसको R8 और R9 यानी कि R8 और R9 कहते हैं, जिसको आमतौर पर जेस्टुसिन के नाम से भी जाना जाता है। R8 एक कफ सिरप है और R9 जो है वो कफ ड्रॉप्स हैं। यानी कि R8 जो है वो खांसी का शरबत है और R9 जो है वो खांसी के कतरे हैं। R8 और R9 की कंपोजिशन में जो एक्टिव सब्सटेंसेस यूज़ किए गए हैं उसमें शामिल है बेलाडोना 3x, ब्रायोनिया 2x, कोकट कैक्टाई 5x, कोरेलियम रब 12x, क्यूप्रम एसिटिकम 12x, ड्रोसरा 3x, एपिका का 5x, स्पोंजिया 5x, स्टिक्टा 3x और थाइमस वल्गरस 3x। R8 और R9 का इस्तेमाल हर किस्म की खांसी, फेफड़ों की, नाक, हलक और नरखरे की सोजश, हवाई नालियों की सोजश की वजह से होने वाली खांसी और बुखार, ब्रोंकाइटिस और काली खांसी, खा किसी भी दर्जे की हो, बलगम की रुकावट, दमा, सिल और दिक के मरीज़ों में खांसी की तकलीफ देह हमले में इस्तेमाल किए जाते हैं। R8 की खुराक का इस्तेमाल जो कि सिरप फॉर्म में है कुछ इस तरह से है कि मामूली खांसी में एक बड़ा चमचा दिन में 3 से 4 बार और शदीद और काली खांसी में 2-2 घंटे बाद या इससे ज़्यादा बार भी इस्तेमाल करवाया जा सकता है। बच्चों को इसकी निस्फ खुराक देनी चाहिए। R8 आपको बाज़ार से 150 ml की पैकिंग में बआसानी दस्तयाब हो सकती है, जबकि R9 की खुराक का इस्तेमाल कुछ इस तरह से है कि अगर तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो फिर 10 कतरे हर 2 घंटे के वक्फे के साथ पानी में मिक्स करके मरीज़ को इस्तेमाल करवाए जा सकते हैं और आम हालात में दिन में 3 बार 10 कतरे पानी में मिक्स करके मरीज़ को इस्तेमाल करवाए जा सकते हैं। R9 आपको बाज़ार से 22 ml की पैकिंग में बआसानी दस्तयाब हो सकती है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दें और अगर आप मज़ीद होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं तो मेरी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।